आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा मेरा फर्स्ट लॉन्ग ट्रिप टाटा नेक्सन में। ये एक्सएम में है, ऑटोमेटिक वेरिएंट। तो इसमें मैं स्पेशली आपको बताऊंगा कि डिस्टेंस क्या था, टाइम कितना लगा, एवरेज स्पीड क्या थी, एवरेज फ्यूल कंजप्शन क्या था, क्या कुछ दिक्कतें आई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि मैं दिल्ली से बस्ती, गोरखपुर, देवरिया, पटरौना 4 जगह गया और डिस्टेंस दिल्ली से बस्ती का करीब 750 किलोमीटर है। उसमें आप गोरखपुर ऐड कर सकते हैं, देवरिया ऐड कर सकते हैं, तो टोटल अराउंड 850 या 900 के आसपास ट्रेवल किया मैंने। इसमें फर्स्ट स्टेज में मैंने दिल्ली से बस्ती ट्रेवल करा 750 अराउंड, और टाइम लगा करीब 12 से 13 घंटे, क्योंकि हमने 3 जगह 15-15 मिनट के या आधे घंटे का ब्रेक लिया खाने पीने और थोड़ा आराम करने के लिए। तो एवरेज हमने जो देखा, जो कार के डैशबोर्ड में जो शो किया, मैक्सिमम गया था 22 के आसपास। जैसे जैसे हम सिटी में ट्रेवल करना चालू किया तो एवरेज घट के 17-18 के आसपास पहुंच गया। नहीं गाड़ी में नेक्सन के साथ इस जर्नी में कुछ समस्या तो नहीं आई, बट ऑफ रोडिंग और कच्चे रोडों पे चलने की वजह से शायद कुछ साउंड्स आने शुरू हो गए फ्रंट सस्पेंशन के आसपास से। तो कस्टमर केयर पे मैंने बात करी, उन्होंने कहा दिल्ली जब मैं वापस आऊँ तो मैं उनसे मिलूँ शोरूम पे। बट मेरी अभी आधी जर्नी बाकी थी दिल्ली, गोरखपुर से दिल्ली वापस आने के लिए, और ये काफ़ी लॉन्ग जर्नी थी, इसलिए मुझे थोड़ा टेंशन हो रहा था। और ये मेटेलिक साउंड कुछ कट कट टाइप की आवाज़ क्रिएट कर रहा था। फाइनली मैंने डिसाइड करा कि मैं दिल्ली में आके ही ठीक कराऊँगा, क्योंकि एक लोकल मैकेनिक को मैंने दिखाया और वो कार के अंडर बॉडी में गया, लेकिन उसे कुछ दिखा नहीं। तो मैं थोड़ा सा आश्वस्त हुआ कि शायद कुछ बिग इशू नहीं है। फाइनली मैं जब दिल्ली पहुंचा तो सर्विस सेंटर पे मुश्किल से 10-15 मिनट में ही सलूशन मिल गया। उन्होंने पहले ड्राइव करा मैकेनिक ने, और फिर उन्हें तुरंत पता चल गया, कुछ नट बोल्ट टाइट करे और फ्री कर दिया मुझे जाने के लिए। मैंने कहा कि मुझे कुछ रिटर्न में नहीं मिलेगा, तो उन्होंने मना कर दिया, कहा कि ऐसा कुछ नहीं है कि रिटर्न में दिया जाए। फाइनली कार अभी ठीक ठाक चल रही है, कोई आवाज़ नहीं आ रही है, और आशा करता हूँ कि आगे भी ऐसे ही चलती रहे। एक इशू और आया था फर्स्ट, जब मैंने इसका सर्विस कराया था तो 1/2 लीटर का इंजन ऑयल इसमें फ़िलअप किया गया, जबकि उस समय सिर्फ 2 महीने हुए थे परचेज किए हुए गाड़ी को, और मुश्किल से 450 किलोमीटर के आसपास रन हुआ था, और अभी ये 3-3.5 महीने पुरानी है। तो ये 2 इशू आए हैं, बाकी तो अभी तक दुखी नहीं किया कभी नेक्सन ने।